Hello, my little champs. Now, today in English class, we are going to read alphabet. Guess करो. नहीं पता चल रहा. ओके, तो चलो मैं आपको एक हिंट देती हूँ. आप मुझे बताना कि आज हमने कौन सा अल्फ़ाबेट रीड करना है. ओके, तो बच्चों मैंने क्या पहना है बताओ. क्या पहना है ये? क्राउन पहना है. कौन पहनते हैं क्राउन? बोलो. यस, क्वीन जो रानी होती है वो पहनती है ना क्राउन. तो यस, आज हमें कौन सा अल्फाबेट पढ़ना है? क्यू. ओके, तो चलो हम रीड करते हैं. ठीक है. क्यू सेज क्वा. क्यू सेज क्वा. तो चलो हम पढ़ते हैं इससे कौन कौन से वर्ड होते हैं. ठीक है. क्यू फॉर क्वार्टर. क्वार्टर क्या होता है पता है आपको? एक सर्कल का जो चौथाई हिस्सा होता है, उसके 4 हिस्से होते हैं ना, जो एक पार्ट होता है चौथा हिस्सा, उसको क्वार्टर बोलते हैं. ओके. क्यू फॉर क्वीन. क्वीन अभी मैंने आपको क्राउन पहन के दिखाया था ना, देखो क्राउन. क्वीन होती है रानी. क्यू फॉर क्विल. क्विल आपको पता है पंख होता है, जो पक्षी उड़ते हैं हवा में, बर्ड्स, उनके पंख होते हैं ना. फॉर क्विल्ट. क्विल्ट क्या होती है? रजाई. अब ठंडी आ गई है ना, सब लोग रजाई ओढ़ते हैं, है ना, ठंडी आ गई है. क्यू फॉर क्वेश्चन मार्क. क्वेश्चन मार्क हम कब लगाते हैं? जब किसी से कुछ क्वेश्चन पूछते हैं. जैसे कि मैं आपसे पूछती हूँ ना, हाउ आर यू, आप कैसे हो, तो उसके आगे क्वेश्चन मार्क लगता है. ओके, तो चलो अब हम इसे फोनिक साउंड में पढ़ेंगे. कैसे पढ़ना है? क्यू फॉर क्वेश्चन मार्क. क्यू फॉर क्वार्टर. क्वा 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 क्वा. क्यू फॉर क्वीन. क्यू फॉर क्विल्ट एंड क्यू फॉर क्विल. क्वा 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 क्वा. ओके बच्चों, तो आपने घर पे ऐसे ही रीड करना है इस पेज को. ठीक है. ओके, थैंक यू.